गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल प्रीति प्रणव और मैं हूं प्रीति। आज मैं आप सबके साथ मेरा लेडी रागा बैग का रिव्यू करने वाली हूं। अनबॉक्स मैं इसे कल ही कर चुकी हूं। कल इवनिंग में मुझे ये इस बॉक्स के अंदर मिला था और इवनिंग से मॉर्निंग तक के वेट करना और इसे ओपन करके ना देखना ये मेरे लिए पॉसिबल नहीं था, इसलिए मैंने इसे कल इवनिंग में ही अनबॉक्स कर लिया था। और अभी मैं आप सबके साथ इसमें जो भी मुझे प्रोडक्ट्स मिले हैं उसका रिव्यू करूंगी। लेडी रागा बैग एक मंथली ब्यूटी सब्सक्रिप्शन बॉक्स है जो कि आपको 666 रुपीज में पर मंथ मिलेगा, लेकिन इसके अंदर जो भी प्रोडक्ट्स आते हैं उनकी टोटल प्राइस अराउंड 1100, 1200 और 1300 रहती है। और अगर आप 6 मंथ्स या ईयरली इसे सब्सक्राइब करते हैं तो आपको बहुत फायदा होता है। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मेंशन कर दी है लेडी रागा की वेबसाइट की, आप जाके चेक कर सकते हैं और अपने लिए ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। तो चलिए आप देखते हैं मुझे इस मंथ में, जून मंथ में इसके अंदर क्या क्या मिला है। सबसे पहले अगर मैं इस बैग की बात करूं तो इस मंथ का बैग भी अच्छा है, ब्लैक एंड सिल्वर कलर में है, बट इसे एज क्लच कैरी नहीं कर सकते। आप इसमें अपने ब्यूटी प्रोडक्ट्स या फिर जो भी आपके छोटे मोटे आइटम्स हैं वो रख के आप अपने हैंड बैग के अंदर इसे रख सकते हैं, बट एज क्लच इसे कैरी करना आई डोंट थिंक अच्छा आइडिया है या फिर वो अच्छा लगेगा। तो इसका जो टेक्सचर है वो अच्छा है, मटेरियल इसका अच्छा है, प्लस इसका जो जिपर है वो भी बहुत अच्छा है। और इसके अंदर प्रोडक्ट्स कुछ ऐसे हैं, बहुत अच्छे से पैक होके आए हैं। तो सबसे पहले लेडी रागा बैग के अंदर हमेशा ये कार्ड्स रहते हैं जिसमें इस मंथ की जो थीम है वो मेंशन है। इस मंथ की थीम है जून वंडरलस्ट और इसमें सारे प्रोडक्ट्स मेंशन है विथ प्राइस। तो सबसे पहला जो मुझे प्रोडक्ट मिला है वो है फ्लॉन्ट नेचुरल्स का बीबी लोशन। ये है वो बीबी लोशन। इसका जो टेक्सचर है वो बहुत ज़्यादा वाटरी है, एज यू कैन सी ये बहुत ज़्यादा वाटरी है और प्लस ये एज सच कुछ भी कवरेज नहीं देता है। तो अगर आपके फेस पे दाग है तो ये उसे बिल्कुल भी कवर नहीं कर पाएगा। तो आई डोंट थिंक कि इसे फेस पर अप्लाई करना एक अच्छा आइडिया है या गुड आइडिया है, एंड आई डोंट थिंक कि मैं इसे कभी भी अपने फेस पर अप्लाई करूंगी। इसकी प्राइस है 399 रुपीज़ और ये पैराबेन फ्री है और ये क्रुएलिटी फ्री है। मैं इसे अपने लेग्स पे या फिर आप भी इसे अपने लेग्स पर अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप शॉर्ट्स पहनते हैं या फिर आप नी लेंथ की कोई भी ड्रेस पहनते हैं तो आप इसे अपने लेग पर अप्लाई कर सकते हैं। लेग पर भी एक बहुत अच्छा ग्लॉसी सा लुक आएगा उसके लिए। तो ये था मेरा फर्स्ट प्रोडक्ट। देन जो सेकंड प्रोडक्ट मुझे मिला है वो है MUA का आई शेडो। ये है वो आई शेडो, ये मेरा फेवरेट है इस मंथ के बैग में जो भी प्रोडक्ट्स आए हैं उनमें। ये है पर्ल आई शेडो, 295 रुपीज़ का ये आई शेडो है और इसका कलर मुझे बहुत पसंद आया। ये शेड नंबर 8 है और बहुत ज़्यादा पिगमेंटेड है, यू कैन सी बहुत ज़्यादा पिगमेंटेड है। तो ये मेरा फेवरेट है इस मंथ का जो ये प्रोडक्ट है MUA का आई शेडो। देन इसके बाद मुझे मिला है रूट्स एंड हर्ब्स का चंदन एंड सैफरॉन शार जेल। ये कुछ ऐसा है, ये रूट्स एंड हर्ब्स का है और इसकी जो प्राइस है ये है 450 रुपीज़। 450 रुपीज़ का है ये शार जेल। बहुत अच्छी खुशबू है इसकी, चंदन चंदन सी खुशबू है और इसे यूज़ करने के लिए मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। मुझे इसे ट्राई करना है क्योंकि ये ऐसा लग रहा है कि बहुत अच्छा होगा ये प्रोडक्ट। ये प्रोडक्ट भी नो सल्फेट, नो पैराबेन, नो सिलिकॉन एंड हलाल प्रोडक्ट है ये। तो मुझे ऐसे आयुर्वेदिक प्रोडक्ट्स बहुत अच्छे लगते हैं तो आई एम एक्साइटेड टू यूज़ इट। देन इसके बाद मुझे मिला है ये मल्टी चेन ब्रेसलेट। इसकी प्राइस है 225 रुपीज़। मुझे वैसे ब्रेसलेट्स वगैरह पहनना इतना पसंद नहीं है, बट अच्छा है, ये भी क्यूट सा है। तो ये था मेरा फोर्थ प्रोडक्ट। और ये जो ब्रेसलेट है ये ऐसे बबल रैप होके आता है, वो मैंने कल ही ओपन कर लिया था तो इसलिए ये अभी आपको इस पॉलिथीन में सिर्फ दिखा, नहीं तो ये ऐसे अच्छे से बबल रैप होके आता है। इवन ये आई शेडो भी बबल रैप होके ही आया था, बट मैंने उसे ओपन कर लिया कल ही। देन एट लास्ट मेरा ये है सरप्राइज गिफ्ट जो कि है एक स्टोल या फिर एक, हाँ स्टोल ही बोलेंगे। मुझे इसकी प्रिंट बहुत अच्छी लगी और आई एम हैप्पी कि मुझे ऐसा कलर मिला है। तो ये है मेरा सरप्राइज गिफ्ट। मुझे ये बहुत अच्छा लगा, कलर कॉम्बिनेशन परफेक्ट है और अभी पुणे का वेदर तो बेस्ट है एंड आई डोंट थिंक कि मुझे इसकी अभी ज़रूरत है, बट मे बी मैं इसे विंटर्स में यूज़ करूँगी या फिर नेक्स्ट ईयर समर्स में मैं इसे यूज़ करूँगी। अभी तो फिलहाल ये यूज़ नहीं कर सकते, बट ये बहुत ज़्यादा प्रिटी है। सो ये था मेरा इस मंथ का लेडी रागा बैग जो कि मैंने कंप्लीट दिखा दिया है आपको।
तो मुझे ऑलमोस्ट सारे प्रोडक्ट्स पसंद आए, बट जो मेरे फेवरेट थे वो था ये MUA का आई शेडो पैलेट, और मुझे ये सरप्राइज गिफ्ट बहुत अच्छा लगा। इसका कलर कॉम्बिनेशन कितना प्रिटी है, ऑलमोस्ट ये रेड के साथ जाएगा, व्हाइट के साथ जाएगा, ब्लैक के साथ जाएगा। तो आई एम हैप्पी कि मुझे ये बहुत प्रिटी सा ये स्टोल या फिर जो भी है ये मुझे मिला स्कार्फ। सो दैट्स इट। थैंक यू लेडी रागा। इस मंथ के भी जो प्रोडक्ट्स थे वो बहुत अच्छे थे। एंड नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ मैं। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें, और दैट्स इट। बाय बाय।